गाइस आज जब मैं ऑफिस के लिए यहाँ से निकल रहा था तभी ट्रेवर अपनी बुलेट भगाते हुए मेरे पास आता है। हाँ, बोल रहे पियक्कड़ मतलब कि ट्रेवर क्या हुआ? तो ट्रेवर बोल रहा है तूने फ्रैंकलिन को लैम्बोर्गिनी दिलाई और मैं अपने दादाजी की खटाला बुलेट लेके घूम रहा हूँ, मुझे भी गाड़ी दिला। यार ट्रेवर चल कोई बात नहीं, बैठ जल्दी गाड़ी में, मैं तेरे को भी एक कार दिला के लाता हूँ। तो गाइस जब तक मैं और ट्रेवर वहाँ पे शोरूम पे पहुंचते हैं, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और जैसे हम शोरूम पे पहुंचकर मैंने मालिक से बात करी, ट्रेवर बोल रहा है कि मेरे को तो ये येलो वाली सुपर कार पसंद है। हाँ जी सर बताइए इस कार की क्या प्राइस है? वो येलो वाली कार, अरे वो तो तुम्हारी औकात के बाहर है। अच्छा वो हमारी औकात के बाहर है, लो पहले पेमेंट लो आप। तो गाइस मैंने फटाफट से इसको पेमेंट करके हमने ये कार ले ली। तो ट्रेवर को भी यहाँ पे एक कार मिल चुकी है। तो इस कार के लिए ये वाला इमोजी